नमस्कार, हिंदुस्तान न्यूज़ डेली में आप सभी का स्वागत है। दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत के कई इलाकों में महसूस किए गए भूकंप के झटके। जी हाँ, दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत के कई इलाकों में भूकंप के झटके महसूस किए गए। हालांकि अभी तक किसी भी तरह के जान माल की हानि की खबर नहीं है। मौसम विभाग के मुताबिक रिएक्टर स्केल पर 6.3 थी और इसके केंद्र हिंदू बिंदुकांश अफगानिस्तान था। समाचार एजेंसी एएनआई द्वारा जारी किया गया एक वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कि कैसे भूकंप के झटके कितने तेजी से थे। दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत में कितना तेज भूकंप का खतरा था। रिएक्टर स्केल की जो लिमिट थी वो 6.3 थी। पूरे कमरे में पंखे और लाइटें किस तरीके से हिल रही थीं। हालांकि इस मौके पर कोई भी जान और माल की दिक्कत होने का कोई भी ऐसी पुष्टि नहीं की गई है। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी तेज़ और फास्ट खबरों के लिए हमारे चैनल हिंदुस्तान न्यूज़ डेली को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और कोविड-19 से लड़ने के लिए, महामारी से बचने के लिए अपने मास्क को हमेशा पहने रखें और बार बार सैनिटाइज़र का उपयोग करते रहें ताकि कोरोना से जंग भारत जीत सके। अभी के लिए सिर्फ धन्यवाद।